हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर मिट। चलिए शुरू करते हैं ज्ञान की बात। अस्थलिन रेस्प्यूल्स कॉम्बिनेशन साल्बुटामॉल 2.5 mg यूज्ड फॉर ट्रीटमेंट एंड प्रिवेंशन ऑफ अस्थमा, ट्रीटमेंट ऑफ क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, खांसी यानी कॉफ, गड़गड़ाहट यानी वीजिंग, सांस फूलना यानी ब्रीथलेसनेस, सांस लेने में तकलीफ होना शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सीने में जकड़न टाइटनेस ऑफ चेस्ट। प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन। अस्थलिन रेस्प्यूल्स एक ग्रुप ऑफ मेडिसिन को बिलोंग करती है जिनको फास्ट एक्टिंग ब्रोंकोडाइलेटर्स कहते हैं और रिलीवर्स कहते हैं। ये सीवियर अस्थमा को ट्रीट करने में इस्तेमाल की जाती है। ये अस्थमा के सिम्टम्स और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज जैसे कॉफिंग, वीजिंग और ब्रीथलेसनेस को ट्रीट करने में इस्तेमाल की जाती है। ये आपके ब्रीथिंग प्रॉब्लम से क्विक रिलीफ देती है। ब्रोंकोडाइलेटर्स जैसे अस्थलिन रेस्प्यूल्स आपके लंग्स के एयरवे को ओपन रखने में मदद करते हैं। ये एयरवे के मसल को रिलैक्स करते हैं, इससे एयर को आने जाने में आसानी होती है। ये आपके टाइटनेस ऑफ चेस्ट, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, वीजिंग और कॉफ जैसे सिम्टम्स को रिलीव करती है और आपके डेली एक्टिविटीज़ को आसान करने में मदद करती है। अस्थलिन रेस्प्यूल्स ऑनसेट अस्थमा अटैक को प्रिवेंट करने में मदद कर सकती है अगर इसे एक्सरसाइज या एक्सपोजर टू सम ट्रिगर के पहले लिया जाए तो, जैसे हाउस डस्ट, पोलेंस, पेट्स और सिगरेट स्मोकिंग। ये मेडिसिन वीजिंग, कॉफ और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ के सिम्टम्स के बारे में चिंता करे बिना फ्रीली एक्सरसाइज या भी काम करने में मदद करती है। साइड इफेक्ट: ट्रेमर्स, सर दर्द यानी हेडेक, पल्पिटेशंस, इंक्रीज इन हार्ट रेट, मसल क्रैम्प्स, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फ्लेमेशन, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, खांसी यानी कॉफ। ज़्यादातर साइड इफेक्ट्स के लिए डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी नहीं होता। जैसे ही आपकी बॉडी एडजस्ट करने लगती है वैसे ही वो घटने लगते हैं। अगर ना हो तो डॉक्टर को कंसल्ट करें। सेफ्टी एडवाइस एंड वार्निंग्स: अस्थलिन रेस्प्यूल्स लेने से पहले अगर आपको कोई हाई ब्लड प्रेशर या ओवर रिएक्टिव थायराइड ग्लैंड या फिर हिस्ट्री ऑफ हार्ट प्रॉब्लम्स, डायबिटीज़ या लो लेवल्स ऑफ पोटेशियम इन ब्लड है तो आपके डॉक्टर को ज़रूर बताएं। और अगर आप प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं तो आपके डॉक्टर को ज़रूर बताएं। स्मोकिंग अवॉइड करें क्योंकि ये आपके लंग्स को डैमेज करता है, आपके कंडीशन को ज़्यादा ख़राब कर सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ऐसे यूज़फुल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और किसी भी दवा के बारे में जानना हो तो नाम कमेंट करें, हम उस पर वीडियो बनाएंगे। नो योर मेडिसिन बिफोर यू टेक। बाय।